अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस कैसे आप सभी लोग। तो गाइस आज का हमारा टॉपिक काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। आप देखते हैं मेरे पास है एक सोल्डरिंग आयरन। आप देखते हैं इसकी हालत क्या है। अब आप कह रहे हो कि यार इसको क्या हुआ है। तो मैं अगर आपको इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करूँ तो आप देखते हैं इसके ऊपर काफ़ी कार्बन आ गया हुआ। मैं आपको बताया था कि जो चीज़ मैं आज करने वाला हूँ काफ़ी मज़ेदार एक्सपेरिमेंट है ये। आप आराम से ईजीली घर में कर सकते हैं और मेरा जहाँ तक ख्याल है तो हर घर में ये एक्सपेरिमेंट हो सकता है, बस थोड़ी सी एहतियात ज़रूरी है। तो यार उसके लिए आपको क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको बताया। तो सबसे पहले तो आपको चाहिए हमारे पास सोडियम क्लोराइड NaCl, सही है, खाने वाला नमक। उसके बाद आपको चाहिए एक 12 वोल्ट का चार्जर, 3 एम्पेयर या 5 एम्पेयर का या 10 एम्पेयर का ले सकते हैं। क्योंकि मैं आपको कहूँगा कि आप ज़्यादातर लोगों के पास 10 एम्पेयर के चार्जर नहीं होते, तो आप 3 एम्पेयर या 5 एम्पेयर इस्तेमाल कर सकते हैं ईजीली। तो अभी भी हो सकता है आपके दिमाग में काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हो, यार ऐसा क्या एक्सपेरिमेंट होने वाला है। तो आपको आप वीडियो के आगे खुद ही पता चल जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं एक पानी का यानी कि ले आता हूँ एक बाउल। प्लास्टिक के अंदर आपने लेना है पानी, सही है। ये हमारे पास आ गया पानी यानी कि वाटर। आप ये थोड़ा सा पानी ले लें किसी भी बाउल वगैरह के अंदर, लेकिन बाउल शर्त ये है बाउल प्लास्टिक का होना चाहिए, सही है। तो उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होने वाला है। तो हमारे पास बिट है, ये इसको बिट के नाम से आप जाना जाता है, यानी कि सोल्डरिंग आयरन की बिट। आपने इसको इससे रिमूव कर लेना है, यानी कि सोल्डरिंग आयरन से बिट को रिमूव कर लेना है। आप रिमूव कैसे करेंगे, दो पेच आप देखते हैं, ये और एक ये। आपने इसको खोल के बिट को बाहर निकाल लेना है, सही है। मैं बिट को बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ। तो गैस उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, आप देखते हैं मेरे पास है एक ये 12 वोल्ट 3 एम्पेयर का चार्जर, सही है। आप देखते हैं ये 3 एम्पेयर 12 वोल्ट आउटपुट, आप देखते हैं 12 वोल्ट 3 एम्पेयर का चार्जर। अब आपने क्या करना है, जो इसकी हमारे पास नेगेटिव वायर है इसकी यानी कि कैथोड वायर, आपने उसको अटैच कर देना है इसके साथ। अब आपने इसके साथ अटैच कैसे करना है, क्योंकि तार ऐसे लगाएंगे वो तो निकल जाएगी। तो उसके लिए आपको चाहिए एक चूंटी। ये जो बैटरियाँ वगैरह पर लगाते आप इसमें छोटा साइज़ भी इस्तेमाल करते हैं, यानी कि छोटी वाली चूंटी भी ले सकते हैं। लेकिन इस टाइम मेरे पास बड़ी वाली चूंटी है तो मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये वाली भी काफ़ी अच्छी है, टाइट। आप देखते हैं ये आराम से यानी कि निकल नहीं रही। आप देखते हैं ये तो मैं इतनी ज़ोर से ला रहा हूँ लेकिन ये फंस गई है अंदर। तो जो ये वाली तार है आपने इसको दे देना है हमारा नेगेटिव, सही है। हमारे पास ये वाला सिरा है, आपने इसको लगा देनी है ये तार। आप देखते हैं ये सुआ है, इससे आप कपड़े वगैरह सीते हैं। आप ये इस्तेमाल कर लें कोई भी पेच वगैरह और उसको उसके साथ बांध दें, क्योंकि आपने तार को इसके अंदर पानी के अंदर डिप नहीं करना है। अगर आपको अब तो काफ़ी हद तक समझ लग गई होगी कि मैं क्या करने वाला हूँ। अगर नहीं लगी तो मैं फिर भी बताया, तो मैं यार इलेक्ट्रोलाइसिस इनके इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको इसके ऊपर से, यानी कि इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस कर रहा हूँ इस बिट के ऊपर जो कार्बन वगैरह है उसको उतारने के लिए, सही। तो फिलहाल आपने इसको क्या कर लेना है, इसके साथ प्रो लेना है इसको, सही है। इसके नमक देखते हैं, आपने चमची पकड़नी है। चमची आप देखते हैं मैं आपके सामने रखी और आपने इसके अंदर डाल देना है ये नमक हमारा। थोड़ा सा मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ ताकि ये सेट हो जाए। और आपने इसको मज़ीद 1 चम्मच आपने भर के डाल देनी है। आप देखते हैं भर के मैंने चम्मच डाल रहा हूँ 1 चम्मच पानी के अंदर। ये आप देखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद मैं थोड़ा सा नमक और डाल देता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि अब आपने क्या करना है। पानी को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है, उंगली से कर लें किसी भी स्पून वगैरह से। अच्छे तरीके से आपने इसको मिक्स कर लेना है। आपने क्या करना है, एक हिस्सा जो हमारे पास है ये आपने प्लस वाला इसके साथ लगाना है। तो आपने इसको क्या कर देना है, सप्लाई दे देनी है डायरेक्ट। इसी आप ये ना डरें कि हमारा कोई यानी कि घर की वायरिंग वगैरह उड़ जाए। तो मैं फिर से बताया कि ये 12 वोल्ट DC सप्लाई है अडाप्टर से जो मैं दे रहा हूँ 3 एम्पेयर, सही है। आपने इसको सप्लाई दे देनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको सप्लाई दे रहा हूँ। अब आपने गौर से इसके ऊपर देखना है। तो गाइस आप देखते हैं इसको तकरीबन 1 से 1.5 घंटा हो गया। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं पानी से। मैं आपको तो अब हम इसको बाहर निकालते हैं। अब देखते हैं जैसे कि हमारी ये हमने एक साइड डाली थी, सही। इसको आपने तैयार से ज़्यादा करना है, हाथ में ग्लव्स वगैरह पहनना है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी जहरीले केमिकल्स हैं जो आपके हाथ को नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो अब देखते हैं काफ़ी हमारा साफ़ हो गया। मैं इसको साफ़ करके दिखाऊँगा यानी कि पानी से। उसके बाद मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ, सही है। मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ अच्छे तरीके से पानी से, सही है। उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ। तो गाइस आप फाइनली देखते हैं माशाल्लाह से ये बिल्कुल हमारा क्लीन हो गया है, बिल्कुल आप देखते हैं ये। तो गाइस अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।